Once again, very happy morning to you all. Dear students, after very long time, I'm going to prepare a fresh video on fraction. Dear students, this fraction is very much important as far as your higher studies concerned. When you go in higher classes, you will face the so many kinds of fractions, a question which is based on fraction. And as far as my experience as a teacher tells me that there are so many students, they are not comfortable in fraction. They are good in mathematics, but there are some sort of fear or the some sort of confusion or some sort of misunderstanding about the fraction is there. That's why they not like the fraction so much. So, what I have diagnosed or what I have understood from the experiences as a teacher, that the very basic concept of fraction is not clear to the students. It may be the some or other problem that may have resulted in such a low understanding of the students. But what I have planned, or what I have trying to present to you this fraction, that in this video I will take you back to your class 3 and 4, and then from the next video we will start our actual fraction of what we have to learn in class 5. As per your alternative academic calendar, which is designed by the NCERT, we have to learn about the fraction. So today, this is the introductory, you can say, the video or class in which we will try to understand the basic concept of fraction, so that in upcoming classes you will have the better understanding, better clarity about the fraction. So let's begin. Yes. First of all, we will learn, we will try to understand what is fraction. Because as the name of this topic is fraction. Okay, one thing is, in your mathematics book, the name of this topic is parts and whole. Parts and whole. So you will find this chapter in your mathematics book as a parts and whole. The name of this topic is fraction. So first of all, we will try to understand the meaning of fraction. Dear students, you know the numbers like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 100, 1000, lakh, crore, arab, kharab, neel, padma, shankha, million, billion, trillion, quadrillion, quintillion. There are so many numbers which we have already learned in very first chapter in fifth tale. So you know the numbers. If I say the fraction is number, then the next question arises that we know the numbers up to million, billion and the lakh, arab, kharab. Then there, what is the need to understand the fractions again if the fraction is number? So dear students, though the fraction is numbers, but these numbers have some kind of features, or these numbers have some differentiation between the natural numbers and the fractions number. So first of all, we will try to understand what is fraction. Okay. Suppose this is the one rectangle. So in mathematics, you can write this rectangle as a one rectangle, isn't it? One rectangle. One is the natural number, isn't it? Now, what I am going to do, I am going to divide this rectangle into four equal parts. Now, dear student, understand, I have divided this one into further parts. It means I have broken this one into further parts. It means that this one is divided into these four parts.
isn't it? In simple words, you can say this one has been divided into four parts, and that is the fraction where we used. When there is something or some number which is lesser than the one, that call we as a fraction. ऐसा कोई भी नंबर या कोई चीज जो एक से नीचे हो, एक से छोटी हो, लेसर हो, उसको हम बोलेंगे फ्रैक्शन. यहाँ पे आप देख सकते बेटा कि एट द बिगिनिंग वी हैड वन रेक्टेंगल, हमारे पास एक रेक्टेंगल था, लेकिन मैंने क्या किया, इस रेक्टेंगल को डिवाइड कर दिया. आई डिवाइडेड दिस रेक्टेंगल इंटू फोर इक्वल पार्ट्स. उसी प्रकार से मैं यहाँ पे वन लेता हूं, इस वन को क्या किया मैंने, चार इक्वल पार्ट्स में बांट दिया. तो मुझे बताओ वन वन से बड़ा रहेगा या छोटा हो गया? ऑब्सोल्युटली ये छोटा हो जाएगा. एक चीज और मान लीजिए, चलो मैं एक और एग्जांपल देता हूं आपको. एक मान लीजिए दिस इज द केक. अब ये पूरा एक केक है, आपके बर्थडे के लिए लाया, और आपके दोस्त भी, योर फ्रेंड्स केम टू सेलिब्रेट योर बर्थडे, और आपने अपने फ्रेंड्स को भी छोटा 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 जो भी बाइट्स हो उसको काट के अपने फ्रेंड्स में भी डिवाइड कर दिया. अब अर्लियर जब आपने मार्केट से केक लाया था, बेकरी से केक लाया था, ये पूरा केक था एक. अब जब तुम्हारे फ्रेंड्स आ गए, आपके फ्रेंड्स आ गए, और आपने यू डिवाइडेड और डिस्ट्रीब्यूटेड दिस केक अमंग्स योर फ्रेंड, अब मुझे बताओ ये केक पूरा रहा या ये छोटा हो गया? एब्सोल्युटली छोटा हो गया. तो जब कोई चीज एक से छोटी हो जाती है, कोई चीज मान लीजिए या कोई नंबर मान लीजिए, हम नंबर मानेंगे बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट द मैथमेटिक्स, इजंट इट? वी आर द स्टूडेंट ऑफ मैथमेटिक्स, सो वी विल टॉक इट इन अ नंबर. अगर हमारे पास कोई नंबर है, इफ यू हैव द नंबर लेसर देन द वन, तब हम उसको बोलेंगे फ्रैक्शन. ये बात समझ लीजिए. अब हम आगे फ्रैक्शन की डेफिनेशन भी पढ़ेंगे, वी विल लर्न द डेफिनेशन, बट द वेरी फर्स्ट थिंग what you have to remember, the anything or the any number which is lesser than the one, that called the fraction. Understand? ये basic concept है. आपको कोई भी पूछे कि आप तो class 5 में गए हो और बताइए fraction क्या है, तो आप उनको simply बता देना है कि fraction वो है जो एक से छोटा होता है. The anything which is lesser than the one, that called the fraction. Understand? और मैं मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा. ठीक है, ये हो गया मीनिंग ऑफ फ्रैक्शन. तो नाउ वी विल मूव फर्दर एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड समथिंग मोर अबाउट द फ्रैक्शन. सो वी विल ट्राई हियर टू अंडरस्टैंड द डेफिनेशन ऑफ फ्रैक्शन. व्हाट द मैथमेटिशियंस डिस्क्राइब और रिटन अबाउट द फ्रैक्शन. नाउ डियर स्टूडेंट्स, फ्रैक्शंस आर नंबर्स. Fractions are number. This is the one keywords that represent a part of the whole. That represent a part of the whole. Now first we will move to the first keyword, that is numbers. जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि fraction ये कोई animal, tree, इंसान, flower, कोई fruit या कोई village, city, country का नाम नहीं है. फ्रैक्शन क्या है? ये नंबर्स है. फिर आपके माइंड में वही सवाल आया होगा कि हाँ सर ठीक है, नंबर है तो हमें तो नंबर्स पता है, हमने नंबर्स पढ़े हैं अप टू दी नील, पद्म, शंख इन इंडियन सिस्टम, एंड इधर हमने इंटरनेशनल सिस्टम में पढ़े हैं मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन, क्वाट्रिलियन, क्वांटिलियन तक. तो हमें फ्रैक्शन फिर से पढ़ने की जरूरत क्या है? तो ये नंबर्स बेटा थोड़े अलग टाइप के नंबर्स हैं. क्यों अलग टाइप के नंबर्स हैं? इसका आंसर यहां पे मिलता है. ये नंबर ये होते हैं, द फ्रैक्शंस आर द नंबर्स विच टेल्स, जो बताते हैं कि होल. होल का मीनिंग होता है टोटल. द मीनिंग ऑफ होल इज टोटल. होल का मीनिंग होता है टोटल. टोटल ये जो फ्रैक्शंस के नंबर होते हैं ये बताते हैं टोटल में से कितना कितना पार्ट्स. हमारे पास टोटल इतने पार्ट्स थे और उनमें से कितने पार्ट्स. जब भी आपको ऐसा सुनाई दे, जब भी आप ऐसा पढ़े कि
इतने में से इतना। अब मैं एग्जांपल आपको देता हूं कि कोई बोले कि मेरे क्लास में 40 बच्चे हैं, इन माय क्लास देयर आर 40 स्टूडेंट्स, एंड आउट ऑफ 40 स्टूडेंट्स 20 स्टूडेंट्स आर गर्ल्स। या आपको ऐसा कोई बोले कि मेरे क्लास में 40 बच्चे हैं और 40 में से, देखो आई एम यूजिंग दिस फ्रेज, 40 में से आउट ऑफ 40 टोटल नंबर कितने हैं, 40 है ना बेटा, टोटल नंबर कितना है 40, 40 में से मतलब आउट ऑफ 40 टोटल में से कितना, जब ऐसा आएगा तब आपको ये समझ लेना है कि दीज आर द फ्रैक्शन। अब मैंने क्या बोला था, आउट ऑफ 40 20 आर गर्ल्स, आउट ऑफ 40 स्टूडेंट्स 20 स्टूडेंट्स आर गर्ल्स, जो आपके क्लास में बच्चे हैं उनमें से 20 बच्चे या छात्र जो है वो छात्राएं हैं, मतलब स्टूडेंट जो है वो क्या है, छात्राएं गर्ल्स हैं। तो देखो ये भी एक नंबर है, इंडिविजुअल नंबर 20 है, ये भी नंबर है ना, तो डेफिनेशन तो वही बताती है कि फ्रैक्शन क्या है, नंबर है, ये भी नंबर से है, मान लिया, लेकिन ये नंबर उस प्रकार से नहीं है 20, आपने आपको पता है 40, इस प्रकार के नंबर नहीं है, ये नंबर जो है ये बताते हैं कि टोटल हमारे पास कितना है और टोटल में से कितना हमने लिया, किसी को दिया, किसी का खाया, जब बताते हैं नंबर्स ऐसा तो उस नंबर्स को हम बोलेंगे फ्रैक्शन। क्लियर है? अच्छा, फ्रैक्शन का तो ये एक पहली चीज हो गया। दूसरा ये क्राइटेरिया है बेटा, फ्रैक्शन जब भी होता है फ्रैक्शनल नंबर वो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होता है, द फ्रैक्शंस ऑलवेज डिवाइडेड इनटू द इक्वल पार्ट्स, अंडरस्टैंड, और जो ईच इंडिविजुअल पार्ट्स होता है उसको हम बोलते हैं फ्रैक्शन। चलो आप कंफ्यूज मत होइए, मैं आपको और सिंपल करके बताता हूं। जैसे मान लीजिए ये फिर से मैं एक रेक्टेंगल ले रहा हूं, मैं, एंड ये हमारे पास एक रेक्टेंगल है। अब कोई ऐसा बोल दे कि क्या ये फ्रैक्शन है क्या, देखो मैंने भी तो इसको डिवाइड कर दिया है, ना, लेकिन क्या ये इक्वल डिवाइड है, इक्वली डिवाइड है, नहीं है। अगर आप देखेंगे तो ये पार्ट जो है ये लार्जर है देन दिस पार्ट। तो बच्चों ध्यान रखना है, कभी भी फ्रैक्शंस आपको भी ड्रॉ करने की जरूरत पड़े तो फ्रैक्शंस और द डायग्राम शुड बी इक्वली डिवाइडेड, ये बात ध्यान रखना है। कभी भी कोई जो फ्रैक्शंस की चीज होती है वो इक्वली डिवाइडेड होती है, जैसे मैंने अभी इक्वली डिवाइड की है। अब देखो ये भी पार्ट इक्वली डिवाइडेड है। जब सेकेंड क्राइटेरिया पूरा हो जाएगा, व्हेन द पर्टिकुलर डायग्राम फुलफिल द सेकेंड क्राइटेरिया दैट द इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द पार्ट, दैट इज द सेकेंड क्राइटेरिया। हमारा सेकेंड क्राइटेरिया क्या है कि वो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होना चाहिए, तब हम उसको फ्रैक्शन बोलेंगे। देखो अभी तक मैंने आपको दो बातें बताई हैं, पहली बात मैंने क्या बोली है कि फ्रैक्शंस आर द नंबर, और दूसरी बात मैंने बोली है कि ये जो फ्रैक्शंस होते हैं वो इक्वली डिवाइडेड होते हैं, इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, और हर पार्ट्स को हम फ्रैक्शन बोलते हैं। ये एक फ्रैक्शन हो गया, दिस इज द सेकेंड फ्रैक्शन, दिस इज द थर्ड फ्रैक्शन, दिस इज द फोर्थ फ्रैक्शन, ठीक है, हर पार्ट्स को वी कॉल एज अ फ्रैक्शन, अंडरस्टैंड। अच्छा ये और एक चीज है बेटा, ये फ्रैक्शंस को लिखने की एक मेथड है, जो मैथमेटिक्स है उसमें पर्टिकुलर वे में फ्रैक्शंस को लिखा जाता है। कैसे लिखा जाता है देखिए, जैसे 3/4 इसको इस प्रकार से लिखा जाता है। अब हम इसको समझेंगे, ये क्या है, ये क्या है और ये क्या है, ठीक है। आप इसको सिंपली बोल सकते हैं, जैसे हमारे पार्ट्स ऑफ बॉडी होते हैं, बॉडी पार्ट्स होते हैं, वैसे ही ये फ्रैक्शंस के पार्ट्स होते हैं। ये यहां से चालू करते हैं, ये होता है डिनोमिनेटर, इसका नाम होता है बेटा डिनोमिनेटर, मैं लिख नहीं पाऊंगा शायद, डिनोमिनेटर आगे स्लाइड में आया है, ठीक है, इसको मैं तब बता दूंगा आपको। ये जो नीचे वाला पार्ट्स होता है इसको बोला जाता है डिनोमिनेटर, और ये जो ऊपर वाला पार्ट नंबर होता है इसको बोला जाता है न्यूमेरेटर।
और ये न्यूमेरेटर और डिनोमिनेटर के बीच में जो लाइन होती है इसको बोला जाता है फ्रैक्शन लाइन, दैट कॉल्ड द फ्रैक्शन लाइन। यहां तक समझ में आ गए? तीन पार्ट्स हमने फ्रैक्शन के पढ़े हैं। जो पार्ट्स ऑफ फ्रैक्शन है ये है एक डिनोमिनेटर, ये है न्यूमेरेटर और ये है फ्रैक्शन लाइन। आशा करता हूं कि आपको यहां तक समझ में आ गया हो। ठीक है, तो मैं एक बार सिंपली आपको रिवाइज करना चाहता हूं कि हमने क्या पढ़ा है। हमने सिंपल चीज पढ़ी है कि फ्रैक्शन क्या है। फ्रैक्शंस को मैंने बताया कि जब कोई चीज एक से छोटी हो जाती है उसको हम बोलते हैं फ्रैक्शंस। देन हमने डेफिनेशन पढ़ी। डेफिनेशन में हमने क्या देखा कि फ्रैक्शंस ये कोई एनिमल, किसी विलेज, किसी थिंग का नाम नहीं है। फ्रैक्शंस आर द नंबर, ये क्या है, नंबर्स हैं। और ये हमें बताते हैं कि टोटल में से कितना, मतलब 40 में से कितने स्टूडेंट्स गर्ल्स हैं, जब ऐसी बात आएगी तो हम बोलेंगे ये फ्रैक्शंस की बात कर रहे हैं। और थर्ड चीज हमने ये देखी थी कि फ्रैक्शंस ऑलवेज इक्वल डिवाइड होते हैं, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, इक्वली डिवाइडेड होते हैं, और हर इंडिविजुअल पार्ट्स को हम फ्रैक्शंस बोलते हैं। तो ये इंट्रोडक्शन था। मैं आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। फिर हम इसके आगे और बहुत सारी चीजें हैं उसको भी मैं आपके आपके सामने लाऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप इसको इतना समझने का प्रयास करिए। थैंक यू सो मच।